दोस्तों अब आया असली सच सामने कि आखिर नीशू देशवाल का हादसा कैसे हुआ, आखिर किसके वजह से नीशू देशवाल का हादसा हुआ। चलिए दोस्तों हम आप लोगों को वो वीडियो क्लिप दिखाते हैं जिसमें रवि चौधरी सब कुछ सच सच बताते हैं कि आखिर किसके वजह से हादसा हुआ नीशू देशवाल का। लेकिन उस वीडियो को देखने से पहले दोस्तों कौन कौन चाहता है कि नीशू देशवाल भाई हमारे अमर रहे, उनका नाम कभी खत्म न हो, हमेशा चलता ही रहे, वो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों ये रही वीडियो क्लिप। मतलब बहुत तगड़े स्टंट करे पर लास्ट में 1:49 की